दोस्तों, अक्सर खांसी, सर्दी या गले की खराश हमें बहुत परेशान कर देती है। कभी सूखी खांसी, कभी गीली और कभी एलर्जी वाली खांसी दिन भर चैन नहीं लेने देती। लेकिन इसी परेशानी का एक आसान और आयुर्वेदिक हल है अंबानी हेल्थ केयर कॉफ सिरप। ये कोई केमिकल वाली दवा नहीं है, बल्कि पूरी तरह से नेचुरल और पैराबेन फ्री है। सबसे अच्छी बात, इसे लेने से नींद नहीं आती और बच्चे बड़े सभी इसे आराम से ले सकते हैं। इसमें आपको मिलती है आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां, पुदीना जो गले को ठंडक और राहत देता है, वासा जो खांसी और बलगम कम करता है, और तुलसी जो सर्दी और गले की खराश में तुरंत काम आती है। मतलब चाहे खांसी सूखी हो, गीली हो या एलर्जी वाली, ये सिर्फ हर तरह की खांसी में असरदार है। साथ ही गले की सूजन और खराश को भी कम करता है। और क्योंकि ये पूरी तरह हर्बल है, इसे लंबे समय तक भी सुरक्षित तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। डोज की बात करें तो बस दिन में 3 बार 2 टेबलस्पून या फिर जैसा डॉक्टर बताएं, खाने के बाद लेना सबसे अच्छा रहता है। बच्चों को देने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना जरूरी है। और हाँ, अगर खांसी लंबे समय तक ठीक न हो रही हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। तो दोस्तों, यही था अंबानी हेल्थ केयर कॉफ सिरप के बारे में मेरा अनुभव और जानकारी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगली बार और भी नई हेल्थ टिप्स के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।